रहीम वर्चुअल खानपुर कैंपस में खुश दीद आज बहुत दिनों के बाद आपके साथ में एक वीडियो लेकर आया हूं और उस वीडियो में हम बात करेंगे आपके साथ अगर किसी के नंबर इंटर में थर्ड डिजन हो या नंबर पूरे ना हो तो फिर वो वर्चुअल यूनिवर्सिटी में क्या दाखिला ले सकता है आज इसी के ऊपर बात हैं यानी जो आज हमारा टॉपिक है वो है अगर नंबर आपके इंटर में आ, ये याद रखिए रखिएगा कि इंटर में बात कर रहा हूँ मैं बी एस सी में बात नहीं कर रहा अगर इंटर में नंबर आपके पैंतालीस परसेंट से कम हो तो क्या आप वर्ष यूनिवर्सिटी में दाखिला ले सकते हैं आज इसी के ऊपर ज़रा तफसील से बात करते हैं कि ये ज़ीरो सेमेस्टर है क्या और आप इसको इसको करने के बाद किस किस प्रोग्राम में दाखिला ले सकते हैं वर्ष यूनिवर्सिटी में उससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें चैनल आपके सामने है वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान कानपुर कैंपस का ये ऑफिशियल चैनल है और इसके ऊपर जितनी भी वीडियोस होंगी वो आपके लिए ही हैं अब अगर देखेंगे तो सारी की सारी वीडियोस आपके लिए बनाई जाती हैं स्टूडेंट्स के लिए ताकि वो अपना जो वी का सिस्टम है उसको समझ सकें और फिर किसी भी तरह का अगर कोई मसला पेश आता है तो वो यहाँ से वीडियो देख के उसको सॉल्व कर सकें तो आप जरा आ जाएं आज की वीडियो की तरफ और बात करते हैं जीरो सेमेस्टर अच्छा जी ज़ीरो सेमेस्टर क्या है आपको पता है कि इंटर में जो बी एस प्रोग्राम है उसमें जो दाखिले के लिए एलिजी एडमिशन एलिजिबिलिटी होती है किसी भी बी एस प्रोग्राम में वो आपको पता है कि पैंतालीस परसेंट नंबर आपके होने चाहिए इंटर में यानी आपके टोटल होते हैं ग्यारह नंबर और ग्यारह में से आपके कम से कम होने चाहिए चार सौ पचानवे नंबर ठीक है चार सौ पचानवे कितना में से होना चाहिए आउट ऑफ एलेवन हंड्रेड अगर आप, आपके नंबर इतने हैं इंटर में आपको पता है कि जैसे कि इंटर में तो ग्यारह टोटल नंबर होते हैं और अगर आपके चार सौ पचानवे नंबर हैं तो फिर आप सेकेंड डिवीजन में आ जाते हैं सेकेंड डिवीजन स्टार्ट होती है चार सौ पचानवे से आप ठीक है यानी कि आपको जो है ना वो सेकेंड डिवीजन रिक्वायर होती है ठीक है जी ये तो आपको समझ आ गई अगर आपने एटीपी या बीएस में एडमिशन लेना है तो फिर आपको सेकंड डिवीजन रिक्वायर होती है और जो स्टार्ट होती है 495 से आप यानी कि मिनिमम नंबर अगर आपके 495 हैं तो फिर सेकंड डिवीजन में पास करते हैं और आप एडमिशन ले सकते हैं लेकिन अगर आपके नंबर यहां से कम हो जाते हैं और ये فرض करें कि 495 नहीं है ठीक है ये 494 हो जाते हैं तो फिर आप क्या हो जाता है कि आप यहाँ पे थर्ड डिवीजन में चले जाते हैं ठीक है थर्ड डिवीजन में चले जाएंगे और इससे नीचे जितने भी होंगे आपके पास वो सारे के सारे थर्ड डिवीजन में आ जाएंगे मैं लिख देता हूं आपको लेस देन ठीक है चार सौ पचानवे ये आ जाएगा थर्ड डिवीजन में ठीक है जी third vision. और जब third vision में होगा तो फिर क्या करेंगे कि फिर आप एलिजिबल होंगे आपको करना पड़ेगा यहाँ पे जीरो सेमेस्टर जीरो सेमेस्टर में क्या होगा कि चूंकि आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो पाते तो दो तरीके हैं कि आप या तो फिर आप इंटर का दाखला दोबारा भेजें ठीक है और नंबर जितने अगर आपके काम हैं उसको चार सौ पचानवे तक कम अज़ कम भी लेके जाएं ताकि आप एडमिशन ले सकें और अगर आप नहीं करते तो फिर वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ़र क्या करता है कि जीरो सेमेस्टर ऑफ़र करता है कि आप इसको जीरो सेमेस्टर करें वर्चुअल यूनिवर्सिटी में ठीक है जी जब तो आप जीरो सेमेस्टर कर लेंगे ठीक है जी जीरो सेमेस्टर और जीरो सेमेस्टर में होते हैं टोटल तीन सब्जेक्ट ठीक है तीन सब्जेक्ट होंगे आपके जो बेसिक्स होते हैं ठीक है वो भी मैं आपको बता देता हूँ जब ये आप तीन सेमेस्टर क्लियर कर लेते हैं तीन सब्जेक्ट तो फिर आप एलिजिबल हैं कि आप इन जो प्रोग्राम की लिस्ट है अगर आप बी करना चाहते हैं ज़ीरो के बाद तो फिर आप इनमें जो दस प्रोग्राम यहाँ पे बताए गए हैं आठ दस प्रोग्राम है तो इसमें आप दाखला ले सकते हैं जैसे कि बी एस मैस कम्युनिकेशन है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है कॉमर्स साइकॉलोजी पब्लिकेशन बी एड ऑनर्स एलिमेंट्री है ये चार साल बी एड होता है बी एस एजुकेशन भी आ, कहते हैं और सोईक्योली है बी बी आई टी है बिजनेस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सोशियोलॉजी इसके अलावा इकनॉमिक्स है और बी एड अर्ली चाइल्ड हुड केयर एजुकेशन है इस दस प्रोग्रामों में आप एडमिशन ले सकते हैं जीरो सेमेस्टर क्लियर करने के बाद और अगर आप बी एस की बजाय दो साल प्रोग्राम करना चाहते हैं ए डी पी प्रोग्राम ये दो साल डिग्री होती है इसके बाद अगर, अगर आप ज़ीरो क्लियर कर लेते हैं और दो साल डिग्री में जाना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे दस से ग्यारह प्रोग्राम ऐसे हैं जिसमें आप जा सकते हैं जैसे कि ए डी पी एन एजुकेशन ए डी पी इस्लामिक बैंकिंग ए डी पी ऑपरेशन मैनेजमेंट अकाउंटिंग एंड फाइनेंस एजुकेशन वन ईयर ये सर्विस प्रोग्राम है और मैस कम्युनिकेशन साइकोलॉजी कॉमर्स बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन बी एड अर्ली चाइल्ड हुड केयर एजुकेशन ये ग्यारह प्रोग्राम ऐसे हैं दो साल दो साल डिग्री है ये जो बी ए बी एस सी के इक्वल होती है तो आप अगर इसमें जाना चाहें तो तभी आपके पास ये लिस्ट प्रोग्रामों के अवेलेबल है और अगर आप बी एस में जाना चाहते हैं तो फिर भी ये दस प्रोग्राम ऐसे हैं आपकी स्क्रीन के सामने जिसमें आप जा सकते हैं तो जीरो सेमेस्टर में होते हैं तीन सब्जेक्ट वो मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है कौन कौन से होते हैं ठीक सी एस जीरो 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 और एम टी एच जीरो जीरो वन ये तीन सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको के ये जो सी एस वन जीरो वन है इसमें क्या होता है इंग्लिश वन जीरो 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 वन में क्या होता है और एम टी एस जीरो जीरो वन में क्या होता है अब जरा मैं इसका आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ पी डी एफ फाइल तो चलते हैं जरा गूगल में और यहाँ पे हम लिखेंगे सी एस जीरो जीरो वन हेंडोट यह आप हेंड रोट आपके सामने अभी इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं ये इंतहाई बेसिक चीज़ें हैं जिसमें इनपुट आउटपुट जो चीज़ें होती हैं कंप्यूटर की वो सारी बताई जाती हैं कि कौन सा हार्डवेयर है कौन सा सॉफ्टवेयर है कौन सी इनपुट डिवाइस हैं कौन सी आउटपुट डिवाइस हैं टोटल एक सौ बत्तीस पेज की ये बुक है और अगर आप यहाँ पे आ जाएं तो हार्डवेयर इनपुट डिवाइस सॉफ्टवेयर पॉइंटिंग डिवाइस स्टोरेज सिक्योरिटी आउटपुट इंटरनेट ये सारी की सारी चीज़ें हैं जी ठीक है कंप्यूटर के मतलब बेसिक कंप्यूटर की चीज़ें हैं कंप्यूटर के मतलब ये समझाया जाता है और दूसरा मॉड्यूल है इसमें इंट्रोडक्शन टू डेस्कटॉप एनवायरनमेंट डेस्कटॉप पे क्या क्या होता है फाइलें कैसे ऑर्गेनाइज की जाती हैं और फिर प्रिंट कैसे निकाला जाता है तो ये बेसिक एक तरह का कंप्यूटर कोर्स भी आपका हो जाता है और अगर उसमें आए मॉड्यूल थ्री में यूजिंग एप्लीकेशन फिर आपने एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करना है जैसे कि वर्ड है एक्सेल है ये टेबल्स हैं फॉर्मेटिंग है रिपेयरिंग uh, आउटपुट्स है मेल मर्ज है सेविंग ऑन एक्सेल फाइल ये एक्सेल के मतलब है और जो मॉड्यूल फाइव है उसमें मूव कॉपी डिलीट टेक्स्ट ये कैसे किया जाता है चीज़ चेंज प्रेस्ट एनिमेशन इफेक्ट्स हैं और मॉड्यूल सिक्स में इन वेब नैफिगे सर्चिंग वगैरह ये सारी की सारी चीज़ें हैं ये तो है सी एस वी यू सी एस जीरो ज़ीरो वन हैंड आउट जो मैंने अभी आपको बताया अगर इंग्लिश जीरो ज़ीरो वन में जाएँ तो भी आप इस तरह सर्च कर सकते हैं ठीक है गूगल में पड़ी हुई हैं सारी चीज़ें डाउनलोड करते हैं और यहाँ पे भी छोटी छोटी इंतहाई आसान सी चीज़ें जीरो सेमेस्टर में आपको क्लियर करनी होती हैं जो एक सेमेस्टर में यानी इसका एक मिड टर्म होगा एक फाइनल टर्म होगा और जैसे ही क्लियर कर लेते हैं आप पास आउट होना जरूरी होता है इसमें फिर आप इस लिस्ट में दिए गए प्रोग्राम चाहे वो बी करें करें या प्रोग्राम करें, आप उसमें से कर सकते हैं ये देखें जी ये टोटल पेजेस हैं इस बुक एक सौ छत्तीस छोटी सी बुक है और ये चीजें हैं यहाँ पे छोटी छोटी डेफिनेशन छोटी छोटी चीजें आसान इंग्लिश ये आपको क्लियर करनी होती है और उसके बाद आ जाए तीसरा जो सब्जेक्ट है हमारा वो है एम टी एच जीरो जीरो वन ये तीन सब्जेक्ट आपको क्लियर करने होते हैं ये थोड़ी सी बड़ी है बाकियों की नस्बत लेकिन ये भी इंतहाई आसान है और इस दौरान आप याद रखिएगा ये आपका अपना चैनल है वीयू खानपुर के ऊपर जितने भी वीडियोस हैं आपके लिए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा शेयर कर दीजिए अगर कोई चीज़ आपको पूछनी हो तो कमेंट्स कर सकते हैं और यहाँ पे आ जाएं जरा मैथ में ये थोड़ी सी बड़ी है लेकिन ये एलिमेंट्री मैथ है बेसिक मैथ इंतहाई आसान ये सारी चीज़ें हैं ये आपको पढ़नी है ठीक है और अब आ जाएं इसकी एग्जामिनेशन की तरफ ये दो एग्जाम होंगे आपके दो एग्जाम्स ठीक है प्लस फाइनल दो हैं जो आपको क्लियर करने होते हैं यानी आपको टोटल बीस परसेंट नंबर यहाँ से लेने हैं ठीक है बीस परसेंट आपको लेने हैं असाइनमेंट क्विज से और आपको लेने हैं फोर्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट आपको लेने होते हैं फाइनल में से यानी कि इस तरह ये बनता है टोटल इस तरह का ये एग्जामिनेशन पैटर्न है और आपने सब में से टोटल ये बनता है सौ सौ में से आपको लेना है जस्ट पास होने के लिए फिफ्टी परसेंट पास ये इंतहाई आसान होता है आप बड़ी आसानी के साथ इसको पास कर लेते हैं तो ये है दो एग्जाम्स उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी कि अगर आपके नंबर उसमें कम हैं इंटर में पैंतालीस परसेंट से या चार सौ पचानवे नंबर से कम है तो फिर आप क्या कर सकते हैं जीरो लगाएंगे और इसमें इसमें जो प्रोग्राम है आप उसमें से दाखा ले सकते हैं उम्मीद तो है कि वीडियो समझ आ गई होगी आ, लास्ट में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में तब तक अपना ख्याल हाफिज़